हमारा इंटरव्यू सीरीज चल रहा है, राइट। मतलब इंटरव्यू सीरीज के क्वेश्चंस एंड आंसर चल रहे हैं विद डिटेल एक्सप्लेनेशन। दैट्स वाई आपको कोई डाउट ना हो समझने के लिए, जो चीज़ें आपको समझना चाहिए और जैसे आपको प्रिपरेशन करना चाहिए बिफोर फेसिंग एनी इंटरव्यू। एक बात तो है, आप जितना इंटरव्यू देंगे तरीके से आपका एक्सपीरियंस उतना अच्छा होगा और तब फिर आपको इतना ज़रूरत नहीं पड़ेगा ऐसे प्रिपरेशन का। थोड़ा बहुत टेक्निकल की ज़रूरत पड़ेंगे, राइट। और थोड़ा बहुत जो एक्सपीरियंस गेन किए हो थोड़ा बहुत रिवीजन की ज़रूरत पड़ेगा, जो बेसिक थिंग है। अब आते हैं सीधा टॉपिक पर। अक्सर इंटरव्यूअर और एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन पूछते हैं, व्हाई शुड वी हायर यू। वो आपको बोलेंगे देयर आर लॉट ऑफ कैंडिडेट्स जस्ट लाइक यू। सबका एज ग्रुप लगभग सेम है, सबके क्वालिफिकेशन लगभग सेम होंगे, सबके कॉलेज भी होंगे अच्छे, हो सकता है, राइट। और सबके परसेंटेज भी होंगे अच्छे, आपसे अच्छे भी होंगे आपसे बुरे भी होंगे। लेकिन वो आपको पूछेंगे आपको क्यों हम हायर करें। यहाँ पर एक काम की ज़रूरत है, लेकिन सबसे पहले आपको बता दूँ मैं 3 चीज़ें इस सीरीज़ में फॉलो कर रहा हूँ। पहला, क्या आपको नहीं करना है। दूसरा, क्या आपको करना है। और तीसरा, एक्स्ट्रा बोनस टिप्स। सेम टू सेम हम इस लेसन में भी एक्स्ट्रा तीनों चीज़ें हम फॉलो करेंगे और लास्ट में एक्स्ट्रा बोनस टिप्स भी मैं आपको बताऊंगा, जो आपको आपका इंटरव्यू को शानदार बनाएगा। जैसे आप इंटरव्यू से हॉल से निकलोगे, ओ माय गॉड मज़ा आ गया मुझे तो इंटरव्यू देके, ऐसा आपको फील आएगा, दैट इज़ फॉर श्योर। तो आते हैं फर्स्ट, क्या नहीं करना है। आपको जैसे क्वेश्चन पूछा गया आपके ऊपर, आपको नहीं बोलना है मैं ऑनेस्ट हूँ, मैं हार्ड वर्किंग हूँ, मैं इतना काम कर लूँगा, मैंने बहुत मेहनत करता हूँ और मैं बहुत कुछ करूँगा जी आपके लिए, है ना, मैं जी जान लगा दूँगा। ऐसा मत बोलो, बिकॉज़ ये सारे कॉमन हैं और वो समझते भी हैं। और आज आपको बता दूँ, जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ एग्जैक्टली आप फॉलो मत करना, इससे मिलता जुलता चीज़ों को फॉलो करना, थोड़ा इनोवेशन लाना आपके आंसर में। बिकॉज सेम आंसर सुन के जो HR होते हैं, मतलब जो आपका इंटरव्यू लेते हैं, वो बोर हो जाते हैं, तो कुछ अलग सुनना चाहते हैं, कुछ इनोवेटिव वो सुनना चाहते हैं आपसे। तो चलिए आपको बताता हूँ क्या बोलना है आपको। पहली बात, फर्स्ट आपको काम करना है। क्या? जॉब डिस्क्रिप्शन देखना है कि आपका रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है आफ्टर गेटिंग दैट जॉब। हर कंपनी के जो आपका वैकेंसी निकलता है उसमें जॉब डिस्क्रिप्शन रहता है, JD रहता है, उसमें रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ लिखा रहता है। आपको एक क्या करना है, आपको आपके आंसर में बोलना है कि सर मैंने आपका JD देखा है और आपका JD के अकॉर्डिंग इस चीज़ में आपका काम करना है मुझे, तो इस चीज़ में मेरे को इंटरेस्ट है। और इंटरेस्ट कैसे है उसको एक्सप्लेन करना है कि मैं इस चीज़ में, मैंने अपने कॉलेज में एक प्रोजेक्ट में काम किया था और उस प्रोजेक्ट में हम 4 बने थे, काफ़ी अच्छा सक्सेसफुल रहा था, पहला ऐसे बोल सकते हो। या फिर इस प्रोजेक्ट में इस रिलेटेड मैंने इंटर्नशिप किया है और इसके साथ साथ मेरा एटीट्यूड रहा है, मैं लर्निंग करना चाहता हूँ और बहुत कुछ सीखना चाहता हूँ इससे रिलेटेड, ताकि मेरा खुद का ग्रोथ हो, कंपनी को भी मैं हेल्प कर पाऊँ और कस्टमर को मैं हेल्प कर पाऊँ। हर आंसर में जो आपको बताया, इस सारे आंसर के पैटर्न में आप देखे होंगे एक बात, क्या हमेशा मैं बता रहा हूँ तीनों के फ़ायदे की बात। एक तो कैंडिडेट की फ़ायदे की बात, दूसरा कंपनी के फ़ायदे की बात और तीसरा क्या है, कस्टमर, जो क्या है बिल्कुल ट्रू है। जब तक आप अपने आप को खुद नहीं रखोगे अच्छा, तो दूसरों को कैसे अच्छा रखोगे यार। जब आप दूसरों का मतलब कंपनी नहीं रहेगी तो कस्टमर कहाँ से रहेगी, अगर कंपनी रहेगी तो कस्टमर को भी देखना पड़ेगा। तो तीनों क्या है, ये जो कंपनी है, आप हो, कस्टमर है, सारे क्या है एक दूसरे पर डिपेंडेंट है। कस्टमर के पास पैसा नहीं है तो कंपनी भी गया, नौकरी भी गया। कस्टमर सेटिस्फाई नहीं है तो कंपनी भी गया, नौकरी भी गया। कंपनी अच्छी नहीं चल पा रही है, कंपनी की इंटरनल प्रॉब्लम है, तो कस्टमर भी नहीं आएंगे और धीरे धीरे जॉब जो कर रहे हैं वो भी छोड़ के चले जाएंगे। तो सारे जो हैं एक प्रॉपर सिस्टम के अंदर बंधे हुए हैं। तो आपको इसको समझना पड़ेगा, आपको भी सिस्टम में जाके काम करना है और सिस्टम को बेटर बनाने का कोशिश करना है। उसके लिए टाइम लगता है, एक दिन में कुछ नहीं होता है। आपको स्टोरी बता रहा हूँ, मैंने टीचिंग जो ज्वाइन किया था, मैं सोचा था मैं पढ़ा के बच्चों को टॉपर बना दूंगा सबको, लेकिन जब गया पता लगा भाई सारे नहीं पढ़ना चाहते हैं, सारे बच्चों को फ्री में मार्क्स चाहिए, राइट। जितना मतलब आप हर्ट मत होना मेरे बातों से, बट सच्चाई है। लोग लिखते हैं, मैं तब मुझे पता लगा, कोई मान लो पेज है, A4 साइज का पेज है,
अब मैं पढ़ूंगा तो मार्क्स उनको 10 में से 2 नंबर नहीं मिलने लायक हैं, लेकिन उनको फिर भी 2-3 नंबर दे देता हूँ मैं चलो ये बनता है, इतना स्किल मार्किंग होता है। आर्गूमेंट करते हैं, सर गलती कहाँ निकाल के दिखाओ, गलती निकाल दो, ओ सर आप तो ऐसे बहुत गलती निकाल देते हो। तो गाइस अगर आप उसमें से हो तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा हाथ जोड़ के, भाई अपने आप को चेंज कर लो, मेरा कुछ नहीं जाएगा ना किसी का कुछ जाएगा, आपको प्रॉब्लम आएगा। आप इस चीज़ को समझ लो, इस दुनिया में कोई किसी का नहीं होता है अगर आप खुद के नहीं होते हैं। अगर आप खुद के हो दुनिया आपका है। जितना जल्दी इस बात को समझ जाओगे आपके लाइफ में उतने जल्दी जो भी प्रॉब्लम है सारे भाग जाएंगे प्रॉब्लम आपके लाइफ से, चाहे कैसा ही प्रॉब्लम हो, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो, स्टडी का प्रॉब्लम हो, रिलेशनशिप का प्रॉब्लम हो, आपके आसपास नेबर का प्रॉब्लम हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाएगा आपसे धीरे धीरे, स्लोली क्या हो जाएगा, दूर हो जाएगा। समझ पा रहे हो क्या बोल रहा हूँ मैं। अब आते हैं गाइस बोनस टिप्स। बहुत हो गया बातें ज्ञान की बातें, अब आते हैं बोनस टिप्स, राइट। बहुत सारे मुझे बोलते हैं सर आप बहुत, सर तो नहीं बोलते हैं, बहुत ज्ञान बांटता है तूने क्या किया है, ऐसे बात करते हैं। अब दोबारा बोलने का मन नहीं है, बहुत वीडियो बताया मैंने, एक बार फेसबुक प्रोफाइल देख लेना यार मैंने क्या किया है, राइट, इतने काफ़ी है। अब आते हैं गाइस नेक्स्ट, क्या बोनस टिप्स। आपको बता दें एक बात, स्टोरीज सबको पसंद होता है, हमें भी और जो इंटरव्यूअर बैठा होता है उसको भी। जब भी आपको पूछा जाए ना कि आपको हम हायर क्यों करें, वाई शुड वी हायर यू, आप एक स्टोरी के फॉर्मेट में बताओ। सर मेरे कॉलेज में एक कंपनी आई थी, हो सकता है सर, एक सिंपल सा स्टोरी बता रहा हूँ, उस कंपनी को चाहिए था एक पार्ट टाइम काम करने वाला बंदा जो वर्क फ्रॉम होम है, या फिर उन्हें कंपनी में जाके जैसे आपने काम किया होगा, अगर नहीं की हो तो ऐसे काम करके रखो, बाद में आपको फ़ायदा करेगा। मैंने क्या करा था, इस फील्ड में काम किया था और वहाँ पर इतने बंदों को, मतलब इतने फ़ायदा वहाँ पर हुआ था, इतने दिन के लिए हमने काम किया था और वो सक्सेसफुल प्रोजेक्ट था। इससे रिलेटेड मतलब क्या है, आपको यहाँ पर 3 चीज़ों कनेक्ट करना है। एक क्या है, आपने क्या काम किया, उस काम को रिलेट होना चाहिए उस कंपनी के जेडी के साथ, और तीसरा आपको खुद को उसमें रिलेट करना है और नंबर्स बताना है, कंपनी का नाम भी बताना है, ताकि जो स्टोरी आप बता रहे हो उनको रियल लगे। और हो सकता है तो गाइस रियल स्टोरी ऐसा बना लो एक, ताकि आप कहीं भी किसी कंपनी में जाओगे इंटरव्यू देने के लिए, चाहे ऑन कैंपस हो या ऑफ कैंपस हो, ऐसे आप स्टोरी बता सकते हो। बिकॉज गाइस आपको बता दूं, जो एचआर होते हैं उनका रीडिंग पावर काफ़ी ज़्यादा होता है इंटरव्यू ले के, वो समझ जाते हैं कौन बंदा झूठ बोल रहा है, कौन बंदा सच बोल रहा है। सच्चाई है, दे विल अंडरस्टैंड दिस, कौन बच्चा सच बोल रहा है, कौन बच्चा झूठ बोल रहा है, और फ्रेशर को इजीली समझते हो। तो गाइस बेटर होगा आप क्या करो, अपने आपका जो रिज्यूमे है, आपका जो कैरियर है, आपका जो स्किल्स है, उसको काफ़ी डेवलप करो, तब आपको फ़ायदा मिलेगा, राइट। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, थैंक यू वेरी मच। अगर इस तरह का और कैरियर रिलेटेड वीडियो चाहिए, टॉपिक बताओ, मैं वीडियो बनाऊंगा। लाइक बटन दबाओ, कमेंट करो, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू वेरी मच, बाय बाय, सी यू सून।